चांदनी, लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अरे भैया कुएं में क्या झांक रहे हो? अरे परसों तेरी भाभी कुएं में गिर गई थी, बहुत चोट लगी बेचारी को, बहुत रोई, कम से कम 2 घंटे। अच्छा फिर क्या? अब ठीक है, कल रात से आवाज आना बंद हो गई है। जानने, ए जानने, ए सुनना, ए रुकना, आना ढूंढेंगे। जी हाँ, कुशलानी रेडियोस का नया शोरूम अब यातायात थाने के सामने टपाल चाल खंडवा, जहां आप पाएंगे एक ही छत के नीचे सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम की विस्तृत श्रृंखला। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें कुशलानी रेडियोस।